ये हमारे पास फ़ोन आया लावा A3। इसमें प्रॉब्लम आ रही है चार्जिंग यूएसबी कनेक्टेड। इसको देखते हैं अभी। इसको चार्जिंग पे लगाएंगे। यूएसबी कनेक्ट, इसको मेरे रिपेयर करना है। इसमें BCG से जंपर लगाएंगे DP पे। BCG यहाँ से हम लोग जंपर लगा लेंगे। यहाँ से जंपर लगा सकते हैं, यहाँ से, और यहाँ तक लिखा हुआ है DP, यहाँ पर जंपर लगाएंगे। इसको BCG पॉइंट से और DP पॉइंट तक धक्के मारेंगे। अब इस चेक करते हैं हम। फ़ोन हमारा ऑन हो चुका है। अभी चेक करते हैं सेव हुआ नहीं हुआ। अर्थिंग दे रहा है कहीं से, चेक अर्थिंग कहाँ से आ रही है। इसका जंपर छूट गया है, इसको जंपर दोबारा लगाएंगे। और उसके लिए चेक करते हैं। देखिए सर, ये हमारी समस्या सॉल्व हो चुकी है।